Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट ओडिशा पड़ब कि लघुचाप प्रभाव 18 जिला को भयंकर कालबैशाखी सतर्कता 3 डिग्री कमिब तापमात्रा तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन कौन रही संपूर्ण तथ्य पाणीपाग को नहीं पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज दक्षिण पश्चिम और यार पार्श्ववर्ती पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर अंचल में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। आसंता 24 घंटा मध्य सृष्ट लघुचाप उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे पश्चिम केन्द्र बंगोपसागर को गति कर परवर्ती समय गतिपथ बदलाई उत्तर उत्तर पूर्व दिगरे गति कर केन्द्र बंगोपसागर अंचल में धीरे धीरे दुर्बल होगा संभावना रही लघुचाप ओडिशा उपकूल बहुत दूर समुद्र भितर केन्द्रीभूत होबार ओडिशा पर विशेष प्रभाव पड़ो ना बोली बर्तमान सूत्रु जमापड़ी तेज किसी अंचल में हाल्का मध्यम धरण वर्षा हो पाए किंतु कालबैशाखी प्रभाव आसंता 4 दिन पर्यंत रहिबो। दक्षिण उपकूल और उत्तर ओडिशार किसी अंचल में बिजुली घड़घड़ी सहित झड़ वर्षा हो पाए किछि स्थान में घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा संभावना रही फल राज्य में सर्वाधिक तापमात्रा ह्रास पाइब बोली भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर गतकाली अपराह्न में कोईडा और देवगढ़ जिलार विभिन्न अंचल में कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा पवन सहित कुआपथर वर्षा होता कुआपथर माड़े चाषी परिवा फसल नष्ट होता अभियोग होइछे। पश्चिम ओडिशार किछि अंचल में दिन तापमात्रा 40 डिग्री छुईता बेले उपकूलवर्ती जिला गुड़िक तापमात्रा ह्रास पाइछे। बौद्धर सर्वाधिक तापमात्रा 41.9 डिग्री रही बेले झारसुगुड़ा 40.2, टिटिलागढ़ में 40, मालकानगिरी 40.1, बलांगीर 39.6, भवानीपाटना और नुआपड़ा 39, भुवनेश्वर 35.9 और कटक 35 डिग्री रही तेज आसंता 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी और नवरंगपुर जिले में कालबैशाखी प्रभाव में झड़ वर्षार संभावना रही